आज बड़े दिन बाद न देखा दिन रात, सारा दिन चलेगी पबजी। मैं खेलूं क्लासिक या कभी वॉर मोड, गन क्रूज़ा मेरे पास जिसका न कोई तोड़। मैं मारूं हेडशॉट लगा के ये टेक्स्ट, हम फुल्ली पूरा चार्ज, प्रोफाइल करो चेक, प्रोफाइल करो चेक, प्रोफाइल करो चेक। मेरा स्क्वाड मेरे नाम, दस की लिए मजा, जेड़ा आया साडे मूरे ओदा होना बुरा हाल। गोलियां मुक जान ते फिर दाते चलाने आ, गन ना मिले तो फिर पैन नाल खड़काउने आ। 3 दा समान लेके घूमे तेरा यार, टर्मिनेटर दा टाइटल हर गेम विच पाउने आ। I pro level bro, I'll make you keep over. Chiquitina. मुझ पे हुआ पबजी का भूत सवार, दिन रात बस पबजी ही चलेगी यार। यहाँ लोग अनजाने बन जाते दोस्त, टीम में इकट्ठे होके गोलियां चलाते, एक दूसरे को रिवाइव कर बचाते। जब जख्मी हो जाते यूज मेडिकेट करके हेल्थ बढ़ाते। पेन किलर है खाते, कर किलवाया हेडशॉट, लूट मचाते। एनर्जी ड्रिंक पीकर खुशियां मनाते, जैसे तैसे सरवाइव कर जाते। या प्रो लेवल प्रो, तभी है MVP कहलाते, तभी है MVP कहलाते। बिल्डिंग में छुपे चोरे ढूंढ ढूंढ के मारूं, आता ना कोई पास मैं शेर हूँ दहाड़ू। बग्गी में हो सवार टीम को बचाऊं मैं, रुलन से दूर होके बंदे फड़काऊं मैं। पक्का ठिकाना पोचिंग की हमारा, डरते सब हमसे, डेंजर स्क्वाड है हमारा। आखिर में जीत के हम झंडे गाड़े, पबजी वाले भी सचे कौन है सारे। I pro level bro, I'll make you keep over. Chiquitina. आज मूड मेरा सेट है, मौसम थोड़ा वेट है, चार्जिंग लगाई है, शाम सबकी आई है। बंदूक उठा के गोलियां चलाना, बंदूक ना मिले तो फिर पैना बजाना। UCI ले ली मैंने, उठा ली गन, ग्रोज़ा आया नहीं है कोई किसी का ब्रो। आने दो जिसे आना है, रोक नहीं कोई पाएगा। तू क्या मारे हमको बेटे, हेडशॉट ही खाएगा। चिल्लाएगा
चिल्लाएगा, स्क्वाड बुलाएगा, धुआं फैलाएगा, रिवाइव करवाएगा, तू फिर से गोली खाएगा। तेरे स्क्वाड वाले सारे लोग वो भी मेरे हाथ से, मारूं एक एम से ना कुछ लूं अपनी कार से। तेरा भाई आया वॉरियर्स का स्क्वाड बनाया, मैप में मैच लगाया, पुचकी में अपना डर है फैलाया, एनिमीज का हेडशॉट लगाया, शेल्टर के हड़कंप मचाया, इतने में एक बम उड़ता आया, भाई को मेरे घुटनों में लाया, जल्दी से स्मोक लगाया, भाई को फिर रिवाइव दिलाया, ड्रॉप पे जाके कहर हेडाया, 8x वाला स्कोप उठाया, AWM पे लगाया, दूर से ही एक मार गिराया, ओम न छोड़े काम अधूरा, एक में नॉक और दो में पूरा। आज मूड मेरा सेट है, मौसम थोड़ा वेट है, चार्जिंग लगाई है, शाम तक की आई है, किलर स्क्वाड है हमारा, यहाँ आना ना दोबारा, किलर स्क्वाड